अबाउट मोर्फोलॉजिकल सब डिविजन्स ऑफ सेरिबेलम. मॉर्फोलॉजिकल सब डिविजन्स ऑफ सेरिबेलम, बट वन थिंग लाइक लेट मी बिफोर स्टार्टिंग विद इट लेट मी टेल यू दैट सेरिबेलम यू नो ऑन्टोजनी रिपीट्स फाइलोजनी, दैट मस्ट हैव बीन टॉट टू यू व्हाइल इन टीचिंग यू एम्ब्रियोलॉजी ऑफ किडनीज. लाइक किडनी इनिशियली इन द ह्यूमन एम्ब्रियो डेवलप्स फ्रॉम प्रोनेफ्रॉस, देन डेवलप्स फ्रॉम मीजोनेफ्रॉस, देन फाइनली डेवलप्स फ्रॉम मेटानेफ्रॉस. एंड वही होता है प्रोनेफ्रॉस में, यू नो एक्विट में होता था, यू नो सीलेंट्रेट्स में होता था, देन यू हैव सीलेंट्रेट्स नहीं होते हैं वो साइक्लोस्टोम्स में होता था, देन यू हैव दिस एनेमनियोट्स में ये होती थी मीजोनेफ्रॉस की किडनी, एंड एडल्ट ह्यूमंस में मेटानेफ्रॉस से बन रही होती है. तो ह्यूमन हिमरोलॉजिकल लाइफ जो होती है 9 months की, उसमें डेवलपमेंटल स्टेजेस क्रॉसेस थ्रू ऑल दो स्टेजेस फ्रॉम वे ह्यूमन you know the kidney of lower animals was derived. Similarly, during this course of evolution, when you talk about morphology, we are talking about how during the centuries back, centuries nahi balki decades of centuries back, thousands of years back, you know how this course have you know evolution, in the course of evolution how this cerebellum has evolved. Right, so we have like you know divided into that way, that's called morphological subdivisions of cerebellum. And one another important thing I would like to mention here, that cerebellum you'll be taught next you know forebrain, and you by the time you know you have been taught about the tracts, ascending and descending tracts of the spinal cord, you have got to know that maybe ascending or maybe descending the tracts which reach to the spinal from spinal cord to the cerebrum or even to the nuclei of the cranial nerves. The most of the fibers from the cerebrum, you can say cerebrum actually controls the contralateral half of the body, maybe head and neck or maybe the body. Cerebrum, 80-90% control of the cerebral hemisphere is on the opposite half of the body, right? The very important thing is then important is that cerebellum chiefly controls the ipsilateral half of the body, right? Very important. So cerebellum has all its connections to the same side of the body, ipsilateral connections hote hain, theek hai. तो ये वाली दो इम्पॉर्टेंट, बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ये एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे ईजी से फाइंड आउट भी करा गया है कि इफ यू आर मूविंग योर राइट हैंड, यू आर लाइक यू ट्विस्टिंग योर फिंगर्स ऑफ योर राइट हैंड एट द सेम टाइम, इट्स बीइंग मॉनिटर्ड थ्रू ईजी एंड इट वाज फाउंड, एंड पीटी स्कैन भी कराया तो उस पर साथ साथ मॉनिटर करा गया. यू फाइंड दैट व्हेन यू आर लाइक यू नो मूविंग योर फिंगर्स विद द राइट साइड, द लेफ्ट सेरिबेलर हेमिस्फीयर इज मोर एक्टिव, एंड एट द सेम टाइम राइट सेरिबेलर हेमिस्फीयर इज एक्टिव बिकॉज मूवमेंट्स ऑफ द डिजिट्स आर बीइंग कंट्रोल्ड बाय बोथ. नाउ अनदर थिंग इज, यानी कि कॉन्ट्रालेटरल सेरिबेलर हेमिस्फीयर कंट्रोल कर रहा है डिजिट्स को राइट हैंड की, और राइट सेरिबेलर हेमिस्फीयर कर रहा है, इसी एक्शन को स्मूथ कर रहा है. सो अंडरस्टैंड द पर्पस ऑफ सेरिबेलम, बिकॉज इवन इफ लाइक सेरिबेलम ना भी होता तो क्या होता, थिंक दैट वे. They can walk, you know, run fast on the, you know, branches on the balcony, terrace and all. Means what? They have a well, you know, this balancing. The sense of balance and equilibrium is even maintained in them also. But the difference in humans was of fine, smooth activities. The skillful movements which we can achieve is like, you know, playing a piano, guitar, music, drawing and all these fine activities जो हैं, वो हमारे में ज्यादा evolved हैं. तो अब बात ये कि जब कुछ ये सब कुछ you know cerebellum से cerebrum से control हो रहा था, तो what was the need of cerebellum? तो cerebellum as I told you, it's a mini brain. It's you know
the ratio nearly comes about 1:1:8. If you weigh cerebellum and cerebrum, the weight will be in the ratio of 1:8, because average around is 1.5 kg. I told you 1500 grams is the weight of the brain. But if you minus 150 grams or even, you know, in females, the weight is a little less. So consider is like, you know, 1300 to 1300 grams is the weight of the cerebrum. And because weight of the brain minus cerebellum will be the weight of the cerebrum. And this one is the weight 150 to 200 maybe is the weight of the cerebellum. Because I'm, you know, explaining this because there's been MCQ asked in this regarding the ratio of the weight of cerebrum and cerebellum. So the ratio is nearly 1:8, or cerebellum is to cerebrum, the weight is 1:8. Okay, तो ये सब छोटे छोटे से MCQs हैं, वो हम तुम्हें बताए दे रहे हैं. सो द पर्पस ऑफ सेरिबेलम का फंक्शंस क्या है? बेसिकली सब कुछ तो सेरिब्रम कंट्रोल कर रहा था. द पर्पस ऑफ इट इज टू स्मूदन ऑल दोज एक्टिविटीज व्हिच आर बीइंग परफॉर्म्ड बाय द सेरिब्रम, एंड दिस आल्सो इट इज डूइंग एट सबकॉन्शियस लेवल. राइट, तो ये इंपॉर्टेंट है इसकी, दैट इट इज एक्चुअली सबसर्व्स द फंक्शन ऑफ सेरिब्रम. सेरिब्रम सब कुछ कंट्रोल कर रहा है, लेकिन उस फंक्शन को सबसर्व कैसे कर रहा है, यानी कि असिस्ट कैसे कर रहा है ये, बाय इनहिबिटिंग, यू नो, जो हमारे में एग्जैजरेटेड मूवमेंट्स आएंगे, हाइपर रिफ्लेक्सिया टाइप मूवमेंट्स होंगे, जैसे कि एंड यू नो जर्की मूवमेंट्स होंगे, वो सब को स्मूथ कराना है. जैसे कि अब एक बोर्ड पे, यू नो, इफ यू टू ड्रॉ अ सर्कल, यानी वन पॉइंट से हमने ड्रॉ करा सर्कल घुमा के, दैट सर्कल शुड बी यू नो सर्कुलर इनफ एंड स्मूथ, एंड द पॉइंट यू रीच बैक टू द पॉइंट यू स्टार्टेड. सो ये एक स्मूथ सर्कल बोर्ड पे बना दिया, तो ये इसमें असिस्ट किया है सेरिबेलम ने. ठीक है, योर हैंड कुड हैव बीन, यू नो, द मूवमेंट वुड हैव बीन जर्की, यू कैन हैव, यू नो, ये जो, यू नो, स्मूथनेस नहीं आती. इसी तरह से पेंटिंग की बात करें तो पेंटिंग के लिए भी बहुत जरूरत हो जाएगी, यू नो ये जो स्मॉल स्मॉल लिटिल स्मूथ मूवमेंट्स होते हैं पियानो गिटार एंड ऑल. सो इट्स एक्चुअली डूइंग इट बाय इनहिबिटिंग द अनवांटेड इम्पल्सेस रीचिंग टू द लोअर मोटर न्यूरॉन्स. फैक्ट इज दिस, सबसे बड़ी बात. ठीक है, तो इतनी सारी इम्पल्सेस आती हैं, यू नो, हायर सेंटर्स हैं, सेरिब्रम है, थैलमस है, रेड न्यूक्लियस है, रेटिकुलम है, टेक्टम है, यू नो, इतने सारे वेस्टिबुलर न्यूक्लिया हैं, ओलाइवरी न्यूक्लिया हैं, ऑल दीज आर पार्ट ऑफ एक्स्ट्रा पिरामिडल ट्रैक्स, एंड यू नो सम, यू नो, दे आर ऑल पार्ट ऑफ एक्स्ट्रा पिरामिडल ट्रैक्स. ये सब काम वो भी कर रहा था, लेकिन इसमें सेरिबेलम का भी रोल है टू स्मूथन दोज एक्टिविटीज फॉर अ प्रिसाइज timely organized coordination of muscular activities. In short, you can remember, you know, cerebellum is acting like a, you know, younger brother to the cerebrum, or you can say mini brain. It assists or subserves the functions of cerebrum chiefly for motor voluntary skillful activities. Okay, ab itni kahani jab samajh mein aa gayi, अब हम इसके बाद पढ़ रहे हैं मॉर्फोलॉजिकल सब डिविजन ऑफ सेरिबेलम. ओके, सो हियर यू आर सीइंग दिस डायग्राम. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दे हैव कलर कोडेड इन डिफरेंट कलर्स, द थ्री कलर्स दे हैव, यू नो, डिमार्केटेड द थ्री कलर्स ऑफ द मॉर्फोलॉजिकल सब डिविजन. मीन अकॉर्डिंग टू इवोल्यूशन दे हैव डिवाइडेड इन टू थ्री पार्ट्स. This color coded, the green color code they have defined is the archicerebellum. Archicerebellum, you can see, includes the flocculonodular lobe, right? That was the separate lobe of cerebellum, the inferior lobe, flocculonodular lobe plus the lingula. And as I told you, when you pack this diagram of cerebellum, the two hemispheres, one above the another, you'll find that this nodule will be, you know, lingula overrides nodule. So, aisa nahi ki they are very far away. They're very closely placed to each other, lingula and nodule. So, lingula, nodule and flocculus, they are part of archicerebellum.
ठीक है, तो आर्की एंड पेलियो एंड नियो सेरिबेलम. द पेलियो सेरिबेलम इज द नेक्स्ट इन इवोल्यूशन. पेलियो सेरिबेलम इज पिंक कलर एंड यू कैन सी दैट द पिंक कलर पोर्शन इज द एंटीरियर लोब ऑफ द सेरिबेलम. एंटीरियर लोब ऑफ द सेरिबेलम वॉज एंटीरियर टू फिशुरा प्राइमा. दिस इज फिशुरा प्राइमा, राइट? सो विच वॉज सेपरेटिंग द एला फ्रॉम क्वाड्रेंगुलर लोब्यूल. So this is fissura prima and this is anterior lobule. What is it including? It is including the central lobule of vermis and the ala. Got it? And the two portion of vermis, you can remember, aisa kuch difference nahi hai, sab kuch pass hi pass hai. Isi ke niche vermis ke ye dono parts hain. Theek hai? Because this will overlap to this, right? So remember that central lobule ke niche wala jo portion hai vermis ka, that is pyramid and ovula, right? So, you know, the anterior lobes में क्या क्या पार्ट हो गए? Central lobule and ala, including pyramid and ovula of the vermis on the inferior surface. That is the pink color code and that is forming the paleocerebellum, the next in evolution. And then later on, the most newest form of, you know, most evolved, the latest in evolution is the neocerebellum, and that includes the middle or the posterior lobe of cerebellum. And posterior lobe of cerebellum or the middle lobe was between fissura primum and posterolateral fissure. So this was all the middle lobe. So middle lobe, but you will minus the pyramid and ovula. So middle lobe minus pyramid and ovula is called neocerebellum. So that is about the subdivisions of cerebellum. Now this subdivisions has been done. Now think about this is very important. I'm telling you, isko dhyan se samajh lo, kyunki isi se relevant phir functions baad mein puche jayenge. Archi is the most primitive, right? So archi is when there was no terrestrial life on this earth. It's presumed that there was only aquatic life, right? तो ये zoology में class 11, 12 में पढ़ाया जाता है उस तरह, eras of evolution, ठीक है? So archi cerebellum is when there was, you know, only aquatic life. And you know, aquatic life की अगर हम बात करें, तो you must think about fishes. So fishes do swim in water, you know that, but if you try to, you know, catch hold of a fish and invert it in position, or you may like, you know, put in any direction in water, it will, when you'll set it free, it will automatically come into its normal position. Means what? Fishes do have a dorsal and a ventral surface, right? And the fins on the lateral side. So it doesn't mean you can invert a fish, it will behave normally. It will come back into its normal position, having its dorsal and ventral positions aligned. So that means fishes do have this cerebellum and they have the ability to maintain their position in water, balanced position in water. And saath saath move bhi kar rahe hain, locomotion bhi ho raha hai water mein. ठीक है, सो दैट मींस वहां पे जो जितनी जरूरत थी सेरिबेलम की एट दैट पॉइंट ऑफ लाइफ इन एक्वेटिक लाइफ, तो दैट पोर्शन वाज कॉल्ड आर्की सेरिबेलम. एंड वी ह्यूमंस हैव फ्लॉक्युलोनोड्यूलर लोब इंक्लूडिंग लिंगुला व्हिच स्टिल हैज द सेम प्रिमिटिव फंक्शंस. गॉट इट? एंड नाउ this, remember, this much of action which was being utilized by the aquatic life, was being used by the connections of cerebellum with the vestibular nuclei. Any vestibular organ, that is the, you know, we have this vestibular organ, kya kehte hain, labyrinthine kehte hain na, labyrinth, internal ear ko. तो जो इसमें से जो वेस्टिबुलर नर्व आती है वो तुम्हें पता है, क्रिस्टा मैक्यूला सेमी सर्कुलर कैनाल यूट्रिकल सेक्यूल, दीज आर ऑल पार्ट्स ऑफ इंटरनल ईयर. वहां से ये वेस्टिबुलर नर्व हमारी आती है, वेस्टिबुलर न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स प्लेस्ड इन द लोअर पॉन्स. So that much is the vestibular nerve. So vestibular organ fishes में भी होता है.
So that means cerebellum doing this portion is archicerebellum has its connections with the vestibular organ and it maintains the balance. इसमें जो इसका जो मेन पर्पस है मेंटेनिंग बैलेंस पोस्चर एंड इक्विलिब्रियम, दैट इज द मेन एक्शन. इसको याद करने के लिए हमेशा एक फिश का एग्जांपल सोचना दिमाग में, अपने आप तुम्हें ये सारी बातें इसकी समझ में आ जाएंगी. ठीक, वेस्टिबुलर फंक्शन होते हैं, वेस्टिबुलर कनेक्शन होते हैं इसके. देन फिर वॉट हैपेंड लाइक लेटर ऑन सेंचुरीज आफ्टर देर ग्रेजुअली केम अप द एम्फीबियंस. रिमेम्बर ये कोर्स ऑफ जुअलॉजी में पढ़ाया जाता है. एक्वेटिक से क्या हुए, एम्फीबियंस. एम्फीबियंस मतलब बोथ ऑन टेरेस्ट्रियल एंड एक्वेटिक लाइफ कंबाइंड होता था, जैसे फ्रॉग्स इज वन एग्जाम्पल. फिर टेरेस्ट्रियल लाइफ स्टार्ट, फिर रेप्टाइल्स. सॉरी आया रेप्टाइल्स आया एंड एवोल्यूशन. अल्टीमेटली यू वी आर टॉकिंग हियर इज अबाउट द टेरेस्ट्रियल लाइफ. एंड टेरेस्ट्रियल लाइफ में अगर हम एग्जाम्पल सोचें तो वी कैन थिंक अबाउट क्वाड्रपेड्स. क्वाड्रपेड्स में डॉग्स, कैट, बफलोज, गोट्स, जिराफ, हॉर्सेस, डंकीज, ऑल ऑफ देम. सो इमेजिन अबाउट देम नाउ. अभी वी आर नॉट थिंकिंग अबाउट ह्यूमन बींग्स, वी आर टॉकिंग अबाउट इवोल्यूशन, राइट. तो अभी टेरेस्ट्रियल लाइफ स्टार्ट हुई, अब सेरिबेलम भी स्टार्ट मेच्योर होगा बिकॉज अब उनका थोड़ा सा जरूरत ज्यादा हो रही है ना, बिकॉज दे हैव टू वॉक विद फोर लेग्स नाउ. सो अब जो काम होगा सेरिबेलम का वो क्या होगा, अभी तक तो सिर्फ वॉटर में उनको बैलेंस करना था, अब यहाँ पे आ गए इनको अपनी बॉडी को, द वेट ऑफ द बॉडी हैज टू बी सस्पेंडेड अप अगेंस्ट द ग्रेविटी ऑन द फोर लिम्स, फोर FOUR, फोर लिम्स. उस पे पूरी बॉडी रखी हुई है फोर लेग्ड एनिमल्स की. तो दैट मींस दे, अगर मैंने पहले भी एक बार बताया था एग्जांपल, कि ऐसा नहीं है कि दे आर डूइंग नथिंग व्हाइल स्टैंडिंग, दे आर द वर्क, द सेरिब्रम, द सेरिबेलम इज वर्किंग टू मेंटेन द टोन posture of the limbs, muscles, so that they can stand erect. ऐसा नहीं है कि अगर ये unconscious होंगे तो ये खड़े रहेंगे, ये गिर जाएंगे, death हो जाएगी तो ये गिर जाएंगे. That means being alive, you have to maintain, I mean these animals, they have to maintain the tonicity of the muscles of the limbs and और इसमें सब proprioceptive fibers होते हैं, वही सब काम करते हैं, Golgi tendon organs, muscle spindles, ये सब. तो tonicity of the muscle, then posture एंड क्रूड मूवमेंट्स. ये क्रूड मूवमेंट्स की बात हो रही है जो सिर्फ एक जगह से दूसरे जगह तक जाने के लिए, लोकोमोशन के लिए जो मूवमेंट हो रहे हैं उनको क्रूड मूवमेंट कहते हैं. सो दैट वॉज ऑल रिक्वायर्ड बाई दीज फोर लेग्ड एनिमल्स, राइट. तो इफ यू थिंक अबाउट दिस पेलियो सेरिबेलम, थिंक अबाउट द जो नेक्स्ट है, दैट इज द फोर ब्रेन. सॉरी फोर ब्रेन क्या कह रहे हैं इसको, एंटीरियर लोब ऑफ द सेरिबेलम. प्लस इसी के नीचे है क्या, पिरामिड एंड ओवला, the pink color portion. This is called paleocerebellum. When you think about this, think of the, centuries back when there was origin of terrestrial life, there were four-legged animals and unke zarurat kya thi, unhi zarurat ke upar dhyan rakhne ke upar so sakte. Don't forget, we even in human, we require this also and we require this also. बट अब सोचो, क्योंकि अब ये लिम्स की बात हो रही है और लिम्स को कंट्रोल कौन करता है, स्पाइनल कॉर्ड करता है, राइट. स्पाइनल कॉर्ड से ही सारे स्पाइनल नर्व्स निकलती हैं, लोअर लिम अपर लिम्स में जाती हैं. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो पेलियो सेरिबेलम है दैट हैज इट्स कनेक्शंस विद स्पाइनल कॉर्ड, इसलिए इसको स्पाइनल सेरिबेलम भी कहते हैं. सबके अलग अलग नाम है, सब याद रखना. वेस्टिबुलर सेरिबेलम मींस आर्की सेरिबेलम, उसको मैंने क्या बताया था, वो सिर्फ बैलेंस कर रही है वेस्टिबुलर ऑर्गन के थ्रू फिशेस ह्यूमन. उसके बाद टेरेस्ट्रियल लाइफ में स्पाइनल कॉर्ड की जरूरत क्यों पड़ रही है, क्योंकि लिम्स को लिम्स के थ्रू मेंटेन करना है तो स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू करेंगे. देन फाइनली केम अप द मैमल्स एंड द प्राइमेट्स, है ना. प्राइमेट्स की बात हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम अब हम बात कर रहे टू लेग्ड एनिमल्स की. सो टू लेग्ड एनिमल्स में क्या आते हैं, प्राइमेट्स आते हैं, यानी कि चिंपैंजीज, एप्स, गोरिल्लास एंड फाइनली द मोस्ट इवॉल्व्ड इज द ह्यूमन बीइंग्स. सो वी आर टू लेग्ड एनिमल्स. अब ये हो गया नियो सेरिबेलम. नियो मींस मोस्ट एडवांस, द लेटेस्ट इन इवोल्यूशन इज द नियो सेरिबेलम. एंड यू कैन सी इट इज द मैक्सिमम एरिया ऑफ द सेरिबेलम इज नियो सेरिबेलम, मोस्ट एडवांस, एंड दैट इज द मिडिल लोब ऑफ द सेरिबेलम. और मिडिल लोब इज डिफाइंड टू बी इन बिटवीन फिशुरा प्राइमम एंड पोस्ट्रोलेटरल फिशर. दिस मच पोर्शन इज एक्सेप्ट, रिमेंबर, पिरामिड एंड ओवला. सो सबसे बड़ा पोर्शन यही है और ये
ह्यूमन बींग्स में है। अब एक बात ये आ रही है कि ये कर क्या रहा है, हमारे पास ये दोनों फंक्शन तो हो ही गए ना, हमारे पास ये स्पाइनो सेरिबेलम और वेस्टिबुलो सेरिबेलम भी है और स्पाइनो सेरिबेलम भी है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें हर वो काम को स्मूथ करना है, यानी कि न्यू सेरिबेलम वाला काम करना है। न्यू सेरिबेलम का मतलब है हमें अब म्यूजिक के लिए काम करना है, पेंटिंग के लिए काम करना है, एंड मोबाइल मोबाइल पे यू कैन यू नो अभी व्हाट्सएप पे भी वीडियो वायरल हो रहा था, द चिंपैंजी वाज अ मंकी रादर वाज लाइक यू नो कैच यू नो होल्डिंग अ स्मार्टफोन इन हिज हैंड एंड ही वाज टेकिंग हिज ओन सेल्फी। तो यू सीन दैट मंकीज ऑल्सो कैन यू नो ओपन अप अ पीनट्स, मंकीज कैन यू नो पील अ बनाना टू ईट। सो दैट मीन्स वॉट, ये जो स्मूथ मूवमेंट्स हैं, मतलब स्किलफुल मूवमेंट्स हैं, दे हैव स्टार्टेड यू नो इवॉल्विंग इवन इन प्राइमेट्स, बट ह्यूमन्स में थोड़ा और ज्यादा एडवांस हो जाएगा, ठीक है। तो न्यू सेरिबेलम का स्किलफुल पर्पसफुल मूव एंड स्मूथ मूवमेंट्स, इस चीजों को याद रखना जब वील टॉक अबाउट न्यू सेरिबेलम। मीन्स एग्जाम्पल दिमाग में ह्यूमन बींग्स का ही लेके चलते हो कि हाउ यू आर डिफरेंट फ्रॉम अदर एनिमल्स, लोअर एनिमल्स। तो स्किलफुल वॉलेंट्री, स्किलफुल एंड स्मूथ एंड यू नो पर्पसफुल एक्शंस, ये नहीं कि हम यू नो उसका जो भी डिजायर्ड एक्शन है हम वो पर्पसफुल एक्शन फुलफिल कर रहे हैं। सो दैट इज द एक्शन ऑफ नियो सेरेबलम, एंड फॉर दिस यू नीड टू हैव कनेक्शंस विद द पॉन्स। पॉन्स का मीन्स यू नो पॉन्स की बात क्यों कर रहे हैं, इट्स अ पार्ट ऑफ मिड ब्रेन। सबसे पहले वाले में था वेस्टिबुलर कनेक्शंस, फिर जो आया आर्की में, फिर नियो में क्या, वो पेलियो में क्या हुआ, स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्शन हो गया तो स्पाइनो सेरिबेलम बना, फिर बना हमारा पॉन्स से। एंड पॉन्स से जब कनेक्शंस लेंगे तो हम पॉन्स में पढ़ा ही चुके हैं, तो पॉन्स में सबसे ब्रॉड बैंड जो था राइट एंड लेफ्ट कम्युनिकेट कर रहा था, दैट वाज मिडिल सेरिबेलर पडंकल, राइट। सो जो पॉन्स से कनेक्शंस हैं सेरिबेलम के, दैट इज थ्रू पॉन्टो सेरिबेलर ट्रैक्ट, फाइव है ना, फाइबर्स कह लो, ट्रैक्ट कह लो। एंड डोंट फॉरगेट दैट इट वाज आल्सो हैविंग कनेक्शंस टू द हायर सेंटर्स, एंड फ्रॉम पॉन्स देयर वाज लाइक यू नो डिसेंडिंग फाइबर्स आल्सो रीचिंग इनटू द स्पाइनल कॉर्ड। सो चीफली इसका जो कनेक्शन होगा, जो दैट इज डायरेक्ट कनेक्शन विद द पॉन्स। सो दैट इज अबाउट नियो सेरिबेलम, इज अनदर नेम इज पॉन्टो सेरिबेलम। नियो सेरिबेलम इज कॉल्ड पॉन्टो सेरिबेलम, द कोर्स ऑफ इवोल्यूशन इज लाइक फ्रॉम आर्की देन पेलियो देन नियो सेरिबेलम। आई होप यू अंडरस्टूड दिस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके।